हेलो दोस्त। सीज़न सीज़न में मटर मिलता है, हरा मटर। विंटर सीज़न में हरा मटर मिलता है, स्वीट कॉर्न मिलता है। ये सब बहुत खुशी से खा लेता है। मैं तो साल भर के लिए मटर रखती हूँ फ्रीजर का अंदर। फिर गर्म पानी से धो के उसको दे देती हूँ। बहुत अच्छा से खा खा रहा, देखे इसको इतना पसंद है। ये देखिए स्वीट कॉर्न भी खा